बहुत ज्यादा हैवी एक्सरसाइज आपको इस सीजन में नहीं करनी, बिकॉज ऑलरेडी स्वेटिंग है। आप कार्डियो पे ज्यादा फोकस करें, आप रिगरस वर्कआउट्स में अपना रनिंग कर सकते हैं, ब्रिस्क वॉकिंग कर सकते हैं, आप ऐसी एक्सरसाइजेस कर सकते हैं जिससे आपका स्टेमिना बढ़े, आपकी एनर्जी कम से कम यूटिलाइज हो। बट बहुत ज्यादा हैवी वर्कआउट्स आप अवॉइड करें, और अगर करना भी है तो उसको अर्ली मॉर्निंग या लेट इवनिंग के टाइम पे करें। उससे पहले और उसके बाद में एडिक्वेट फ्लूइड्स लेना ना भूलें। अगर आप स्वेटिंग बहुत ज्यादा कर रहे हैं, फ्लूइड्स के साथ साथ इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस, आयुर्वेद में भी लवण का, शुगर का, चाहे वो जैगरी फॉर्म में गुड़ है, चाहे वो कई तरीके के लवण हैं, उन सब का बड़ा सुंदर रूप में उल्लेख किया गया है।